एक बात हमेशा याद रखें, हेलो हर मित्रों, कैसे हैं रास्ता आप लोग। वक्त आशा मांगता करता है, हूँ ठीक हर होंगे। सपना संघर्ष देख मांगता है। सकते हैं हमारे मेन हॉल की जब हम चुनाई किसी चल काम को रही है। शुरू करते हैं ये तो हमें 1200 लगता बाई है कि 1200 बस का इसमें तुरंत हमें मेन सफलता हॉल है। मिल जानी चाहिए, सीवर लाइन लेकिन ऐसा नहीं होता। TWC पाइप सफल होने में ब्लैक वाला दिख टाइम रहा लगता है, है, इसी वक्त का लगता काम है, चल रहा है। मेहनत लगती है, धैर्य रखना पड़ता है, देख सकते हैं। तब कहीं जाकर के हमें सक्सेस वीडियो मिलता अच्छा है। लगे तो लाइक और शेयर, साम्राज्य बड़े बड़े हुए राजाओं चैनल के, सब्सक्राइब क्या करें उन्होंने एक दिन में अपना साम्राज्य खड़ा कर लिया? प्लीज मित्रों। नहीं, उन्होंने भी कहीं ना कहीं इसके लिए संघर्ष किया होगा, तब जाकर अपना इतना बड़ा साम्राज्य उन्होंने बनाया होगा। इसलिए धैर्य रखिए, अपनी मेहनत पर भरोसा रखिए, डेफिनेटली आपका भी अपना एक साम्राज्य होगा और आप भी एक सफल इंसान बनेंगे।